हाँ हाँ, देखो कैसे अकेले ट्रैक्टर पे बैठी हैं। देखो क्या कर रही हैं तुम यहाँ? ट्रैक्टर पे बैठे हैं। हैं? ट्रैक्टर बैठे हैं। ट्रैक्टर बैठे कुछ काम धंधा ना, अकेले बैठे ट्रैक्टर चला रही होगी, क्या करोगी? तो काम है घर में घुसे रहते होगी क्या? और हैं? अपने घर क्या चलाओ आगे वो? चलाओ ना हो ट्रैक्टर। हैं? तुमने ले लेता तो चलाओ, आगे कैसे चलाते हाँ हैं? अब तुमने बताओ। तो ट्रैक्टर बैठे हैं। ट्रैक्टर पे तुम बैठेंगी, तुम्हें जाके ब्रेक व्रेक कैसे दब रहे हैं तुम पे? देख क्या दब रहे हैं? देखिए ये कैसे दब रहा है। हाँ पूरी ठीक साड़ी होगी तो। वो तो उठ गया है, देखो कैसे करता है। दम आया ना और ट्रैक्टर पे बैठ गई देखिए चलाने को। चलाओ ना हो। देखिए कैसे दब रहा है। हाँ जाओ दवाई दवाई जाओ दवाई तो दे। दोनों दवा एक संग। एक ही दब रहा है। दोनों दवा देखिए दवाई हाँ, दो। दब गए तुम। चुपचाप नीचे उतर आओ आओ। हम ना उतरा हम अच्छे लग रहे थे। अब रोटी वोटी रोटी वोटी न बनाई जा रही तुम पे हैं? रोटी बनना ही दाल चावल बने और रात ठंडनियाँ पाई गई हैं। भूख लग रही, चलो रोटी दे दो आओ। हम रोटी खाई ले, हम ट्रैक्टर बैठे हैं तब लाए। हम बे हम ट्रैक्टर पर मतलब हम अकेले जाके रोटी खाने आओ। आ रहे उतर के ना आ रहे? हम ना आए, हम अच्छे लग रहे थे। बताऊँ आ तो चला हमारे खेत पर हले ट्रैक्टर लाए हले कहाँ सड़क वाले खेत चला ना? आ देखो जबरी उतार रहा है आ जाओ। पैसा। हम आते बैठे ना, हम अच्छे लग रहे थे तो अपना जबरी उतार हाँ के गिर गई गिर गई। अब सही है, बैठ जाओ और बैठो। गिरवा दो ट्रैक्टर पैसे देखिए न उतार लो जबरी अच्छे न लगा तो उतार लो ट्रैक्टर पैसे। कैसी आंखें दिखा रही थी? आंखें दे। बस का उतार। हाँ, हमने लिब्बाऊ हब्बत दे दे हमने अच्छे लगे तो ट्रैक्टर बैठी है तो ये हमें चिल्लाता रहे थे। ये तो मोह कर रही। मोह देखो कैसे कर रही, कार कर रहा है। मोह देखो कैसे कर रही। मैं ट्रैक्टर पर हंस अच्छे के लग देख, रहा है। हंसी हंसी दांत दिखा जाए।